ले जी, मरी में लाइव स्नोफॉल जारी। पहले आहिस्ता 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 होती है जनाब, अब माशाल्लाह अच्छी हवा के साथ अच्छी स्नो आना शुरू हो गई। बहुत ज़बरदस्त जी, बहुत ज़बरदस्त। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। क्या हुआ? गिर गए। ले जी, जो दोस्त नहीं आ सके उनके लिए ख़ास तौर पर वीडियो बना रहा हूँ, और जो दोस्त आए हैं वो पीछे वो आ रहे हैं, इंजॉय करते हुए आ रहे हैं, सेल्फी बनाते हुए आ रहे हैं। और जो नहीं आ सके उनके लिए नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह। लेकिन ऐसी स्नो नहीं मिलेगी, अच्छी स्नो होगी जिसमें आप घूम फिर सकेंगे। ये स्नो ऐसी थी कि जिसके अंदर आप ज़्यादा घूम फिर नहीं सके, क्योंकि बहुत तेज़ हवा थी और बहुत तेज़ स्नो थी रात की। तो उस सूरत में ज़्यादा लोग नहीं घूम फिर सके, कमरों में ही बैठे रहे हैं। अब इस टाइम हवा तो चल रही है हल्की फुल्की, लेकिन स्नो दूसरी है, गोलदाना होता है जैसे, बड़ी बड़ी मोटी गिरें हैं। लेकिन जो दूसरी होती है रुई वाली, गाले वाली, उसकी एक अपनी लुक है। ये देखो, कम अज़ कम फुट 1.5 फुट जो स्नो है वो रात की पड़ी है। कम अज़ कम 2 फुट जो से स्नो रिकॉर्ड की गई है। इतनी सर्दी हो गई है कि सांस लेना भी मुश्किल हुआ है। नोज़ी ऐसी जैसे हार्ड हो गई है। ओ बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, बचा हो गया, बचा हो गया। चलो कोई फिर से गलते हैं। ये देखें इधर भी